अक्षय अर्थ विनाशी तू, तू ही अक्षय समुद्र। तू तो जल भंडार है, मैं हूं जल की बूंद। अक्षय कुमार ने अक्षय को जाना, जीवन अपना किया बलिदाना। अक्षय ज्ञानी निस्से मोहा, सत्य ही तू जीवन सोहा। मोहे अपने में लो रतनाकर, बूंद बसे निज घर में आकर। घूम लिया बहु ये संसारा, अपना राखो मुहे। नश्वर की ना चाह करूं, अक्षय से हो प्यार। रत्ना कर जी कीजिए, भव रत्ना कर पार। आदे वाल्मीकाये नमो। अभी हम लोग अक्षय वार का पाठ कर रहे थे, तो इसमें एक लाइन आती है कि नश्वर की ना चाह करूं, अक्षय से हो प्यार। ये लाइन कहती है, नश्वर कहते हैं कि जिसका नाश हो जाता है, जो जन्म लेता है मृत्यु को प्राप्त हो जाता है। पौधा पैदा होता है, बाद में मुरझा जाता है। तो यहां प्रार्थना है उस परम पिता परमात्मा के आगे कि मैं उसकी चाह नहीं करता कि जो जन्म लेता है मृत्यु को प्राप्त हो जाता है। मैं उसकी चाह करता हूं जिसने मुझे इस भव सागर से, इस दुखों से मुक्त करना है, जिस सागर में जाके मुझे विलीन हो जाना है। तो हम पूरा श्लोक पढ़ रहे थे कि नश्वर की ना चाह करूं, अक्षय से हो प्यार। रत्नाकर जी कीजिए, भव रत्नाकर पार। तो उस की कामना हम करते हैं जो नश्वर है, जिसको गुरु नानक देव जी भी कहते हैं कि एको सिमरिए नानका, जो जल थल रिहा समाए। दूजा काहे को सिमरिए, जो जमे ते मर जाए। कि जिसने जन्म लेना है, मृत्यु को प्राप्त होना है, वो बड़ा विद्वान हो सकता है, बहुत दानी हो सकता है, बड़ा महापुरुष हो सकता है, बहुत बड़ा स्वभाव हो सकता है, मगर परमात्मा नहीं हो सकता। सिमरन जो होता है वो केवल उस परम पिता परमात्मा का होता है। बाकी लोगों का हम अदब करते हैं, उनको उनके रिश्तों के हिसाब से उनका मान सम्मान करते हैं, मगर जो सिमरण होता है वो सिर्फ केवल और केवल उस सृष्टिकर्ता वाल्मीकि दयावान का।